हेलो एवरीवन, आप सभी को अपना यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। तो गैस देख सकते हो ये 7 डेज़ का है। मैं वो जो पहले सोना कंपनी का रहा था उसको अभी छोड़ दिया क्योंकि मेरा ज़्यादा कॉस्ट हुआ था। तो अभी मैं प्राइम पे ज्वाइनिंग किया है। देख सकते हैं अभी का बच्चा लोग कैसा है, देख सकते हैं गाइस, काफ़ी खूबसूरत है। ये जो बीट है बहुत अच्छा बीट गया है गाइस, देख सकते हो।